हाय गाइस, ये देखिए होंडा सिटी है। इसका है ना क्लच प्लेट देखिए पूरा जल चुका है, स्लिप मार रहा है पूरा। ये देखिए प्रेशर प्लेट का हाल देखिए कैसा हो गया, पूरा लाइन आ गया। ये लाइन नहीं आना चाहिए। अभी आपको नया डालेंगे तो आपको दिखाते हैं कैसा रहना चाहिए अपना प्रेशर प्लेट। तो होंडाई का है प्रेशर प्लेट, ये देखिए होंडा। और ये रहा बैरिंग भी पूरी गई है, इसको भी नया डालेंगे।